राम राम सा दोस्तों की करो थे। ठीक हो? मैं ही ठीक हूँ। तो हियाले रो मौसम है जको हर्दी जुकाम बीजे हूँ ज़्यादातर दही बीजी आ घणी आवे खांसी जकी खांसी आवे जने तेजी आवे कफ में जमेन हालत खराब हो जाए। तो इन लोगों ने हा नहीं आवे भले डॉक्टर पास जाओ रहा हुई दरा दो 3-4 दिन पर कोई फुंगारो नहीं पड़े। लेकिन थेण मारी वीडियो में देख लीजो और जगह में वीडियो हूँ तो बताऊँ पूरू पूरू देखजो। अगर थे हो एक वेला अजमा लीजो थारे अगर फुंकारो नहीं पड़े तो थे मन कहीजो ते 3-4 दिन हुई दराव जनो जात फुंकार पड़ थारे। जबकि इन वीडियो में देसी इलाज है जगह थारे 1 मिनट रे मुँह थे अजमाते ही थारे हाथों हाथ तुरंत रड़ी जी। ठीक है दोस्तों, तो इन वीडियो ने ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करजो, चैनल ने सब्सक्राइब करजो। ठीक है दोस्तों, धन्यवाद। वीडियो आप पूरा ज़रूर देखें। तो दोस्तों ये है, आप अभी दिखाएंगे आपको, ये है लौंग जिसको बोलते हैं लवंग। इसको ये आपको अभी देखेंगे, ये क्या काम आती है आपको बताऊं। ये खांसी, मान लो किसी को ज़्यादा खांसी आती है और एकदम इमरजेंसी में अगर बंद करवानी है तो ये इसका इलाज है। ये देखिए लवंग, इसको कैसे काम में लिया जाता है अभी आपको दिखाएंगे। देखो ये दाने हैं, इसमें बड़ा दाना देखकर जैसे ये बड़ा है इसको अपन लेंगे। इसको कैसे काम में लेंगे अभी आपको दिखाएंगे। ये भी आपको दिखाएंगे कैसे काम में लिया जाता है। ये अभी माचिस है और दोस्तों पूरा ध्यान से देखना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और कैसे काम में लिया जाएगा भी आपको दिखाएंगे। ये लौंग है, लौंग तो इसको कैसे काम में लिया जाता है अभी आपको दिखाएंगे। तो इसे इसको आगे का हिस्सा थोड़ा बहुत जलाना है, बस। अभी इसको क्या करना है, सीधा सर्दी जुकाम लगा हुआ है इसको मुंह के अंदर डाल दो। अभी आपको दिखाएंगे। मुंह में डाल दिया है। अभी आपको कोई सर्दी जुकाम, गले के अंदर खांसी है, कैसी भी कितनी खतरनाक गांस खांसी है तो मिट जाए। ये लूंग है, एक आप 3 टाइम सुबह और शाम 2 टाइम खा लेना ऐसे बाल कर, तो आपको कोई कभी भी ये खांसी नहीं होगी, गारंटी हमारी। कभी भी खांसी नहीं आएगी। ये लवंग, ये पूरा कभी भी आप ध्यान रखना। अगर आप खांसी ज़्यादा आती है डॉक्टर के पास जाएंगे, लेकिन इमरजेंसी में अगर खांसी आती है एकदम हाथों हाथ रोकानी है तो यही इलाज, और कोई इलाज नहीं है। इसका अगला हिस्सा है ये तूड़ी से थोड़ा सा बाल दो, बालने के बाद आप मुंह में डाल दो, खा लो धीरे धीरे। इसकी ये बहुत लाभदायक है। ठीक है दोस्तों, खांसी का इलाज के लिए कभी भी आप, चाहे बच्चा हो छोटा चाहे बड़ा हो, एकदम अगर हाथों हाथ बंद करवाने आप कभी काम में ये लेकर देख लेना, आपके 100% हाथों हाथ कोई खांसी आपको मिट जाएगी, हम दावा करते हैं। ठीक है सर, बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। अभी आपने हमारा वीडियो देखा है, कैसा लगा, अच्छा लगा होगा तो हम आपको और भी जानकारी बताएंगे। तो अगली जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ताकि हम आपको समय समय पर मिलेंगे। धन्यवाद।